दोस्तों, इस बिल्ली और उसके पापा बहुत गरीब हैं। वह बिल्ली को मोटरसाइकिल पर बिठाकर घर छोड़कर चले जाते हैं। पापा बहुत मेहनत करते हैं, ईंट उठाते हैं, पत्थर उठाते हैं और घर में वायरिंग का काम भी करते हैं। वह छत पर जाकर भी वायरिंग का काम करते हैं। तभी एक दिन पापा का हाथ फिसलता है और वह सीधे छत से नीचे गिर जाते हैं। पापा को बहुत ज्यादा चोट लग जाती है। फिर पापा को व्हील चेयर पर लिटाकर एम्बुलेंस में भेज दिया जाता है। जैसे ही मुन्ना को यह सब पता चलता है, वह दौड़ता हुआ अस्पताल पहुँचता है। लेकिन बेचारे मुन्ना के पापा मर जाते हैं। मुन्ना बहुत रोता है। दोस्तों, अपने प्यारे पापा के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में अपना नाम